धुळ जिल्ह्यात असलेल्या साकरी तालुक्यातील पिंपळनेर शहरातून जैन समाजातील बुलढाणा जिल्ह्यातील मलकापूर येथील जितेंद्र बुरुड यांचा अठरा वर्षीय मुलगा बित्रा कुमार बुरुड व नाशिक जिल्ह्यातील लोहनेर येथील गुलेच्छा परिवारातील संजय गुलेच्छा यांची कन्या लुब्धी कुमारी गुलेच्छा या अठरा वर्षीय मुलीने जैन धर्माची दीक्षा घेण्याचा निर्णय घेतला आहे या प्रित्यर्थ पिंपळनेर येथील सकल जैन समाजाच्या वतीने महावीर भवनात करून त्या दोघा दीक्षार्थींचा सन्मान करण्यात आला कार्यक्रमात जैन समाजाची सुरूप गोगड ग्रुपचे संचालक रिकप शेठ जैन समाजाचे माजी अध्यक्ष धनराज शेठ जैन सुभाष शेठ जैन अशोक जी कोचर जैन मलकापूर जितेंद्र गुरुड श्रीमती गुरुड नितीन गुरुड राजेंद्र गुरुड लोहनेरचे संजय गुलेच्छा सौ गुलेच्छा कुंदनलाल गोगड डॉक्टर के ए चोरडिया कैलास गोगळ प्रकाश गोगळ प्रदीप संघवी राकेश गोगळ डॉक्टर यांच्यासह जैन समाजातील सर्व प्रतिनिधी मोठ्या संख्येने यावेळी उपस्थित होते बुलढाणा जिल्ह्यातील मलकापूर येथील कापड व्यापारी जितेंद्र बुरुड यांचा अठरा वर्षाचा मुलगा वित्रा कुमार बुरुड या तरुणाने जैन धर्माची दीक्षा स्वीकारण्याचा निर्णय घेतला तसेच नाशिक जिल्ह्यातील देवळा तालुक्यातील लोहनेर येथील कांदा व्यापारी व सदन शेतकरी संजय गुलेच्छा यांची कन्या लुब्धी कुमार, कुमारी गुलेच्छा या तरुणीने ही जैन धर्माची दीक्षा घेण्याचा निर्णय स्वीकारला आहे लवकरच जालना येथे जैन साधू व साध्वे यांच्या उपस्थितीत त्यांना दीक्षा प्रदान करण्याचा दीक्षा सोहळा संपन्न होणार आहे यावेळी कुमारी लुब्दी कुमारी गुलेच कुमारी गुलेच्छा यांनी आपले मनोगत व्यक्त केले कुंदनमल गोगड धनरा शेठ गोगड स्वरूप गोगड अशोक कोचर राजेंद्र गवळी यांनी आपले मनोगत व्यक्त केले भावी तपस्वी साधू साध्वी तरुणांनी कमी वयात सर्व भौतिक सुखाचा पैसा प्रेम व यश या ऐतिहासिक गोष्टीचा त्याग करून संन्याशी जीवनाची दीक्षा घेऊन समाजापुढे मोठा आदर्श निर्माण केला आहे अहिंसा अनेकांत व अपरिग्रह याविषयी माहिती देत आई वडिलांचेही कौतुक केले कार्यक्रमात सन्मानपत्र शाल श्रीफळ पुष्पगुच्छ देऊन सर्व समाजाच्या प्रतिनिधी मार्फत त्यांचा सत्कार करण्यात आला यावेळी गोगड परिवार कोचर परिवार बुरुड परिवार संघवी परिवार टाटिया परिवार चोरडिया अशा विविध परिवारामार्फत या दोघा दीक्षार्थींचा सन्मान केला जैन समाजातील महिलांनी भावी दीक्षार्थींचा सन्मान केला कार्यक्रम यशस्वीतेसाठी नितीन बुरुड राजेंद्र बुरुड स्वरूप गोगड राकेश गोगड कुंदनमल गोगड रिकपशेठ जैन व आदींनी मोठे परिश्रम घेतले और गुरु ने संस्कार दिए माता पिता ने पैर दिए और गुरु ने सही मार्ग बतलाया माता पिता ने जुबान दी और जुबान का सही उपयोग भगवंतों ने सिखाया माता पिता ने दिल दिया और उस दिल को पवित्र बनाया महान गुरु भगवंतों ने सभी भाई बहनों को मैं कुनम गोगढ़ स्वागत करता हूँ सभी को मेरा जय जिनेन्द्र अपने शहर में आज एक बिरला ऐसा कार्यक्रम हो रहा है और उस कार्यक्रम के संबंधित दो शब्द मैं आपके सामने रखता हूँ हम सब एकत्रित हुए हैं इससे बड़ी बात के हिसाब से दूसरी हो नहीं सकती संसार की माया जाल को त्याग करके मोक्ष की चाह रखने वाले भाई पितर एवं भाई लब्धि का सम्मान करने हेतु आप हम सब यहाँ आए हैं की बहन पहले ही प्रवजित हो चुकी है जिनका नाम परम तुजोक निधि हमारे स्वर्गीय जी मदनलाजी एवं के पोता है राजू और नितिन का यह भतीजा है पिताजी जितेंद्र जी, जी, जी बुरड़ एवं वीर माता सब सुषमा जी इनके सुपुत्र है उन्होंने अब अध्यात्म की मोक्ष की आत्म कल्याण की राह चुनी है वितरण प्रभु उनको संघ सेवा के मार्ग पर आगे से आगे बढ़ावे होता है उसे हसाना सबके बस की बात नहीं धर्म कर और दान्य पुण्य की बातें अब मान बातें बेईमान की सत्य कर्मों की गंगा बहाना सबके बस की बात नहीं हिंसक तन है हिंसक मन है हिंसा का परिवेश यहाँ महावीर के पद पर चलना सबके बस की बात नहीं एवं माता श्री संजय कुमार जी एवं सीमा की लाडली, हमारे बहुजी सौ सुवर्णा की भतीजी यह बहना भी संयम की राह पर चल पड़ी है आत्मा से परमात्मा बनने का निश्चय भक्ति बहन ने कर लिया है इस पथ पर वो दिन ब दिन प्रगति करें, तब संयम के मार्ग पर मार्ग को उजागर करते हुए अपने ध्येय को प्राप्त करें। हम सबकी शुभ मंगल कामना इन दोनों दीक्षार्थियों के साथ है इनका सम्मान बहुमान करने का अवसर आज हमारे संघ को प्राप्त हुआ इसलिए मैं विपण श्री संघ की संघ अपने आप को भाग्यशाली समझता है हमने आमंत्रित करने पर आप सब परिवारजन पधारे इसलिए हम आप शिक्षार्थियों के और दोनों वीर माता पिता के सत्यशा रूणी है आभारी है सबकी तमन्ना होती है पर पर्पल में हर पल कहीं ना कहीं राग उत्पन्न होता है द्वेश उत्पन्न होता है कहने की भाषा शैली में अहम आ जाता है बोलने में कभी कभार अहम के साथ में ईर्ष्या इतनी बढ़ जाती है कि वो छोड़ नहीं पाते और इस युग में जो कि कलयुग चल रहा है इसमें अपने आप को क्षमता धारण करके आगे बढ़ना एक विशेष बात है मैं इस कलयुग के युग में जो दीक्षा लेने जा रहे हैं उन दोनों दीक्षार्थियों का संक्षिप्त में सम्मान पत्र का वाचन करता हूं। श्री श्री महावीराय नमः परम आदरणीय पुण्यशाली वीर आत्मा मुमुक्षु भाई वितराग जितेंद्र पुरट तेईस मंगलवार इस छोटी आयु में आपने जो ज्ञानाभ्यास किया एवं किए हैं तदर्थ हम आपका अभिनंदन करते हैं आप जिस उल्लास से से है धर्म उल्ला आज्ञा गुरु आज्ञा एवं संघ आख्या दीक्षांति का सम्मान घरे दीक्षा का सम्मान दीक्षा दीक्षांति का सम्मान

i'm गंगा न्यूज पॉइंट चैनल सब्सक्राइब करा अपली बी